हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको स्केलेटन वर्ड का हिंदी मीनिंग बताएंगे। स्केलेटन वर्ड का हिंदी मीनिंग है कंकाल या अस्थि पंजर। इसे हम आपको एक एग्जाम्पल से एक्सप्लेन करेंगे। तो इसका एक एग्जाम्पल या एक सेंटेंस है, द ह्यूमन स्केलेटन हैज़ 206 बोन्स। इसका हिंदी मतलब है मानव कंकाल में 206 हड्डियाँ होती हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और रोज़ाना ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को